आप सभी लोगों का लर्न टाइपिंग पर स्वागत है। जैसा कि आपको पता है एसएससी सीजीएल और सीएचएसएल की टाइपिंग डेट अनाउंस हो चुकी है और आपका जो सीजीएल का टाइपिंग टेस्ट होगा वो 4 और 5 जनवरी को और सीएचएसएल का 6 जनवरी को होने वाला है। ऐसे में आप लोगों के लिए एक बहुत बड़ी अनाउंसमेंट है। हम जो है कल से लाने जा रहे हैं फ्री टाइपिंग टेस्ट। जो टेस्ट होगा वह पूरी तरीके से आपके एग्जाम पैटर्न पर बेस्ड होगा और इसके लिए फ्री सॉफ्टवेयर जो आप यूज कर सकते हैं वो है टाइपिंग टेस्ट टीक्यू। तो कल से अगर आपको टेस्ट देना है तो टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए और टेस्ट देना शुरू करिए। जय हिंद।